हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। न्यू ब्लॉग में फिर से आप लोगों का स्वागत। आशा करते हैं आपको अच्छे से हो। आज मैं वर्ल्ड के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन गोरखपुर रेलवे स्टेशन के पास आया हूँ। आज यहाँ मेरा ब्लॉग शूट हो रहा है। मैं अभी चारों तरफ शूट करके आप लोगों को दिखाऊँगा। आप लोगों को काफ़ी अच्छा रहेगा। आप लोग देखिए, एंजॉय करिए। वहीं अभी खड़े हैं, देखिए पूरा शूट करके फिर आप लोगों से मिलते हैं। आप लोग देखिए।
हेलो गाइस, ब्लॉग शूट हो चुका है, चलते हैं घर। आप लोगों ने देखा, आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। मैं चल रहा हूँ घर। आप लोग कमेंट में बताइए कैसा लगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए। आप लोग कुछ और देखना और गोरखपुर में तो आप लोग बताइए क्या क्या मैं ब्लॉग शूट करूँ। आप लोग मेरा हेल्प करिए।